हेलो फ्रेंड्स, तो आज जो पोएट्री हम डिस्कस करेंगे वो है सोनेट नंबर 18 बाय विलियम शेक्सपियर। शैल आई कंपेयर दी टू समर्स डे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। शैल आई कंपेयर दी टू समर्स डे, क्या मैं तुम्हें समर के दिन के साथ कंपेयर कर सकता हूँ? इसका मतलब है दोस्तों के पोएट अपने दोस्त को समर के दिनों के साथ कंपेयर नहीं कर सकते हैं। दू आर्ट मोर लवली एंड मोर टेम्परेट, तुम बहुत सुंदर और बहुत टेम्परेट हो। दो का मतलब है दोस्तों यू, आर्ट का मतलब है दोस्तों आर। रफ ऑइंट्स टू सेक द डर्लिंग बर्ड्स ऑफ मे, रुक्स हवाएं हिलाती है मे महीने के सुंदर फूलों को। एंड समर्स लीज, समर के टाइम पीरियड हैड ऑल टू शॉर्ट डेट, बहुत छोटा होता है। लीज का मतलब है दोस्तों टाइम पीरियड। यहाँ पे एक कंपेरिजन किया गया है कि समर सीजन खत्म हो सकता है लेकिन उनके दोस्त की जो ब्यूटी है वो कभी भी खत्म नहीं होगी। Sometime to hurt the eye of heaven signs, कभी कभी the eye of heaven मतलब सूरज चमकता है। यहाँ पे एक personification use किया गया और सूरज को the eye of heaven कहा गया। And often is this gold complexion dimmed, और कभी कभी सूरज की रोशनी जो gold color के होते हैं वो भी फीके हो जाते हैं। सूरज की light भी ख़त्म हो सकते हैं जब बादल उसे hide करते हैं और तब वो रोशनी चमकते नहीं है, लेकिन उनके दोस्त की जो ब्यूटी है वो कभी भी ख़त्म नहीं होगी। एंड एवरी फेयर फ्रॉम फेयर सम टाइम डिक्लाइंस, हर एक सुंदर चीज़ों की ब्यूटी डिक्लाइंस मतलब ख़त्म हो जाती है। यहाँ पे पहला फेयर का मतलब है दोस्तों ब्यूटी एंड सेकंड फेयर का मतलब है दोस्तों ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट। तो लाइन का मीनिंग हुआ कि हर एक ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट की जो ब्यूटी है इन द टाइम बीइंग वो ख़त्म हो जाती है। बाय चांस और नेचर चेंजिंग कोर्स अनड्रीम्ड, बाई चांस मतलब एक्सीडेंटली और नेचर चेंजिंग कोर्स मतलब समय के साथ साथ ब्यूटी ख़त्म हो जाती है। तो पोइट ने यहाँ पे मेंशन किया कि ब्यूटी कैसे ख़त्म होती है। ब्यूटी ख़त्म होती है एक्सीडेंटली और समय के साथ साथ। अनट्रिम्ड का मतलब है दोस्तों असम आकृति, जिसका आकृति ठीक ठाक नहीं है। बट द इटर्नल समर शैल नॉट फेड, लेकिन तुम्हारे इटर्नल टेम्परेट लुक्स जो है वो कभी भी ख़त्म नहीं होगी। इटर्नल का मतलब है दोस्तों अनंत अमर अविनाशी, जो कभी भी ख़त्म नहीं होती है। Nor lose possession of that fair thou hast, और ना ही तुम तुम्हारे ब्यूटी खो दोगे जो तुमने पाया है। Nor shall death brag thou wanderest in his shade, मृत्यु भी तुम्हें छीन नहीं पाएगा। When in eternal lines to time thou growest, क्योंकि तुम मेरे कविता की इटर्नल लाइनों में हमेशा के लिए जिंदा रहोगे। So long as man can breathe, जितने दिनों तक इंसान सांसें लेंगे, और आइज कैन सी, और जितने दिनों तक वो देख पाएंगे। सो लॉन्ग लिव्स दिस, तब तक मेरी कविता जिंदा रहेगी। एंड दिस गिव्स लाइफ टू दी, और ये तुम्हें जिंदगी देती रहेगी।